सैमसंग का ये एसी और उसका मालिक सस्ते के चक्कर में टमाटर तोड़ मैकेनिक से गलत ऑपरेशन करवाकर एसी को कूलर बनाकर बैठे हैं, क्योंकि उन झोलाछाप डॉक्टरों ने पीसीबी खराब होने पर सेंसरों का ऑपरेशन कर डाला, जिसके बाद भी एसी ठीक न होने पर ये झोलाछाप डॉक्टर अपना झोला लेकर भाग गए। और फिर डॉक्टर शाहरुखे से प्रॉपर ट्रेनिंग लेकर सबसे पहले हमने इसके सेंसर को साफ कर इसका E2 का एरर भगाया और तुरंत ही जरा भी देर न करते हुए इसकी पीसीबी को फॉरेंसिक लैब में डॉक्टर शाहरुखे के पास भेज दिया। फिर एक दिन बाद केस को सॉल्व करते हुए पीसीबी लगाकर हमने इस सैमसंग के मुर्दे में फिर से जान डाल दी।